अलमकूम स्टूडेंट वर्चुअल में खुश आमदीद आप देख रहे हैं भैया खानपुर चैनल रिजल्ट का सभी स्टूडेंट को इंतजार है मैंने कन्फर्म कर लिया है यूनिवर्सिटी से और अब आपको बता देता हूँ कि वो कब आप के पास शो हो जाएगा और उससे पहले उनसे ज़्यादा जो जरूरी चीज़ें हैं कि आप उसको कहाँ पे देख सकते हैं और मिड टर्म रिजल्ट में पास कौन होगा रिजल्ट तो खैर आ ही जाएगा लेकिन अगली बातें जो हैं वो जैसे आए आपको ये तो पता ना चेक कहाँ करना है और फिर पास फेल का क्या आपने डिसाइड करना है डिसाइड करने से मुराद ये है कि जब आप नंबर देखेंगे तो आप फिर सोचेंगे क्या ये पास है या क्या फेल है चलें देख लेते हैं आगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा हर जो वीडियो हम बना रहे होते हैं वो आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा आप उसे टाइमली अपडेट हो सकते हैं वीव्यू के जितनी भी अब चीजें चल रही हैं तो आपको पता है कि हमारी कोशिश होती है कि जो बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है वही लाएं और उससे पहले जो जरूरी चीज़ है जिन स्टूडेंट्स के अकाउंट्स ब्लॉक हो चुके हैं वो फौरन अपनी फीसेस पे कर लें क्योंकि जिनके ब्लॉक हैं वो अपना रिजल्ट तो नहीं देख सकेंगे और मैंने ये कल रात वीडियो शेयर कर दी थी कि कितनी फीस पे कर सकते हैं यानी मिनिमम कितनी फीस पे होगी और आपका अकाउंट फौरन कैसे ब्लॉक अनब्लॉक हो सकता है तो ये देख लीजिएगा आप आ जाए जरा पहले सवाल के ऊपर कि आप कहाँ देख सकते हैं और कौन कौन पास होगा तो एल ओपन कर लेते हैं एल हमने ओपन कर लिया है सिंपल और सीधे आपने जाना है यहाँ पे ग्रेड बुक के अंदर ग्रेड बुक में यहाँ पे मिड टर्म आपको रिजल्ट नजर आ रहा है इसको क्लिक करेंगे और अभी यहाँ पे आ रहा है कि मिड टर्म फॉल ट्वेंटी ट्वेंटी फोर नौ अभी रिजल्ट नहीं आया तो जैसे ही आ जाएगा वो आपने यहाँ पे चेक करना है आपको वो प्रॉपरली एक शेप में रिजल्ट नजर आएगा आ, टोटल मार्क्स सब्जेक्ट का नाम होगा टोटल मार्क्स होंगे अब टेन मार्क्स होंगे परसेंटाइल होगा एवरेज होगी क्लास परसेंटेज होगी वो सारी चीजें होंगी आपके सामने और अगला जो सवाल है कि कौन कौन पास होगा आप का अगर देखा जाए तो मिड टर्म में कम से कम जो नंबर आपको लेने होते हैं वो आ, आठ नंबर होते हैं आठ वाला यूँ समझ लें कि आप पास आए और इससे ऊपर जितने होंगे वो आपके लिए फायदेमंद है उससे ये है कि आपकी जो सी जी पी ए है वो बेहतर होती जाएगी और आपका पास होना आसान हो जाएगा फाइनल में कुल मिलाकर तो यूं समझ लें कि सवाए उन लोगों के जिन्होंने पेपर ही नहीं दिए वो फेल होंगे और बाकी जिनके भी नंबर आ जाएं थोड़े आ जाएं या ज्यादा आ जाएं वो अपने आप को फिलहाल पास समझें क्योंकि जो मज़ीद इसकी पास फेल का सब्जेक्ट ऑफ फैसला होना है वो आपकी जो तमाम एक्टिविटीज़ हैं जैसे असाइनमेंट्स क्विज़ और जी डी बी ये सारी की सारी आलमोस्ट अब ख़त्म होने वाली हैं एक आदि रहती होगी और, और मेरा ख्याल नहीं कि इससे को कोई मज़ीद कोई डेट किसी की ज़्यादा होगी जैसे ये सारी चीज़ों के रिजल्ट नंबर आ जाएंगे और फिर उसके बाद ही ये कैलकुलेशन होती है कि आ, टोटल आपके जो 20 परसेंट बनते हैं पूरे हो रहे हैं आपके या नहीं हो रहे तो यहाँ पे इस तरीके से चल रही है असाइनमेंट कोई जी से अब कोई पेंडिंग नहीं पड़ा होगा अब अगर कोई पेंडिंग पड़ा है तो उसके भी जो है ना वो नंबर आ जाएंगे तो इस हिसाब से ये बीस अगर बन जाएंगे सारे के सारे मिला कर उस पेपर में वो मैं आपको वीडियो शेयर कर चुका पहले ही वो अगर आप मजीद तफसील से देखना चाहते हैं तो कुछ दिन पहले की वीडियो शेयर की हुई है बीस परसेंट वाली इस वीडियो के नीचे भी मैं आपको बता दूंगा आ, उसका लिंक डाल दूंगा तो आप देख सकते हैं ये वाला ठीक है ना आ, ये वीडियो दो हफ्ते पहले मैंने आपके साथ शेयर कर दी थी कि 20 परसेंट रूल है क्या अब आ जाए रिजल्ट के ऊपर के रिजल्ट आना का मैंने जो कंफर्म किया है आ, ये जो रिजल्ट है आपका मिड टर्म आज रात आ सकता है यानी आज तारीख है 10 दस, दस को रात को आ सकता है रात को किसी टाइम ये अपडेट हो सकता है और सेकेंड जो चांस है ठीक है दो दिन दो डेट्स बताई गई है आज हो जाएगा अगर आज ना हुआ तो फिर सैटरडे और संडे को छुट्टी होगी और फिर ये मंडे को रिजल्ट आएगा यानी दस को आ सकता है पॉसिबल है इसी के चांसेस कम है नहीं आया तो फिर तेरह को ये रिजल्ट आ जाएगा लेकिन जरूरी है कि एक तो आपको 20 परसेंट रोल का पता हो वो इसी चैनल के ऊपर आप कुछ दिन दो हफ्ते पहले की वीडियो देख लीजिएगा और बाकी आपने सिंपल ग्रेड बुक में आएंगे आपके सारे नंबर्स शो हो रहे होंगे और जितने यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर दूँ कि यहाँ पे जो नंबर शो होंगे उसमें असाइनमेंट क्वीज़ वगैरह का शामिल नहीं होते वो अलग से कैलकुलेट होंगे बीस परसेंट रूल निकालने के लिए वो डेट शीट के ऊपर इम्प्लीमेंट हो जाएगा यानी अगर किसी सब्जेक्ट में आपके टोटल बीस परसेंट नंबर नहीं बन रहे थे सब चीजें मिलाकर भी तो फिर वो पेपर आपका जो है वो डेट शीट से गायब हो जाएगा नहीं आएगा तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपके जो पेपर के नंबर हैं वो शामिल होने हैं तो ये चीजें मज़ीद तफसील करिए बीस परसेंट वाला रूल देख लीजिएगा वीडियो यहाँ पे ख़त्म कर रहे हैं लास्ट में फिर रिमाइंडर के फीस जिनकी रहती है वो जमा करा दें अगर अकाउंट ब्लॉक होगा तो आप अपना रिजल्ट नहीं देख सकेंगे अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफि